गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं? गुड इवनिंग दोस्तों। उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। अभी यहाँ पे देखिए अपना चीता छोड़ के जा रहे हैं। दुख हो रहा है भाई, छोड़ने का मन नहीं कर रहा, लेकिन क्या करेंगे। जैसे वाइल्ड प्लेस पर हम जा रहे हैं वहाँ तक चीता नहीं जा सकती, क्योंकि यहाँ से देखिए फुटपाथ टाइप का रास्ता है ना, मिट्टी वाला रास्ता है। यहाँ से उतरते हुए चलते हुए एक वाइल्ड लोकेशन तक जाएंगे। काश वहाँ तक गाड़ी जा पाती तो बढ़िया होता। काफ़ी सारा सामान हमको उतर के चल के नहीं जाना पड़ता, लेकिन ऐसे ही होता है अमूमन हमारे एरिया में। पहाड़ी वाले इलाकों में, वाइल्ड एरिया में पूरा लोकेशन तक गाड़ी नहीं जा पाती, तो गाड़ी कोई एक लोकेशन पर छोड़ के वहाँ से फिर चलते हुए सफ़रनामा जारी रखना पड़ता है। और एक बात है, ऊपर देख रहे हैं फिर से बादल आके जमा हो गए हैं। मतलब 2-3 दिन के लिए फिर से बारिश की प्रेडिक्शन है। जब भी प्लान बनाते हैं ऐसे ही कुछ ना कुछ हो जाता है। ये एडवेंचर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो बारिश का गिरना ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, देखो। हाँ भाई, ये तो रात को लगता है ज़्यादा होगा लगता है भाई। और बारिश होगी प्रेडिक्शन तो ऐसे ही कुछ बढ़ा दिया ना तभी फिर से। यार सामान भीग जाएंगे भाई, फटाफट से टेंट लगाएंगे। बारिश के मौसम में पता है और एक प्रॉब्लम क्या है? क्या भाई? ये तो काले काले चींटियां देख रहे हो, देखो। बारिश के आते ही ये निकलना स्टार्ट हो गए, काफी सारा चींटियां। अरे एक ने मस्त काटा मुझे अभी। क्या काट लिया बोला मैंने। रात को देख के चलना पड़ेगा भाई, लगता है। नहीं, मैंने तो सोचा था झरने में पानी सूख गया होगा या फिर कम हो गया होगा, लेकिन पानी तो काफ़ी है, अभी भी बह रहा है। देखो कितने तेजी से। उसका साउंड भी आ रहा है भाई। सूखा नहीं है। ये पहाड़ी से पानी आ रहा है ना भाई, हाँ, इसलिए ये सूखना थोड़ा मुमकिन नहीं है भाई। विंटर खत्म हो जाएगा लेकिन पानी खत्म नहीं होगा लगता है। और ऐसे बीच बीच में बारिश आ जाएंगे तो और भरती फिर से। आज थोड़ा ग्लैमर कंडीशन है भाई। क्लाइमेट कंडीशन वो क्या है? ग्लूमी कंडीशन बोल रहे हो क्या? हाँ भाई, इसलिए ठंडा नहीं लगता है। क्लाउड हो जाएगा तभी ठंड गायब, ये जान लो तू। देखो जैकेट पहन के आए, पसीना पसीना। हाँ सही कहा भाई। लेकिन 4 दिन पहले कैसे ठंडी थी बोलो भाई। उस दिन जो गाड़ी में कैंपिंग किया था, मैंने कहा था ना 8 डिग्री या 9 डिग्री होगा, उस दिन 7 डिग्री था। हाँ, देखो ककड़ा पकड़ा खाने के लिए मन करता है क्या? आज फिर से केकड़ा। उस दिन से सबक नहीं मिला क्या? नहीं, ट्राई करेंगे। हम तो शैतान लोग हैं ना, हम सुधरेंगे कहाँ? आज भी ट्राई करेंगे। उस दिन का डर नहीं गया भाई। हम तो खुराफाती लोग हैं, हम थोड़ी सुधरेंगे। भाई जैकेट भीग गया, देखो इतने से बारिश में। देखो ये देख रहे। हाँ। जल्दी से अंदर रख देना है भाई। हाँ, सेटअप हो गया, सारा सामान अंदर हमने ले लिया है। आज उजाला रहते ही चाय कॉफी नहीं बनाएंगे, पहले इससे पहले बारिश वारिश आ जाए। गारंटी कुछ नहीं है ना वेदर का, मौसम का, इसीलिए पहले पानी के पास चलते हैं, थोड़ा एक्सप्लोर भी हो जाएगा। और साथ में आते आते साथ ही साथ कुछ लकड़ियाँ भी ले आएंगे और उसको ना टेंट के अंदर कहीं छुपा के रख देंगे, मतलब बारिश से बचाने के लिए। हाँ, फिर बाद में ज़रूरत पड़ने पर लगा सकते हैं। रात को कुछ अलग भी बनाना है, उसके लिए भी काफ़ी लकड़ियाँ चाहिए होंगे। वहाँ क्रिक का रास्ता देख रहे हो, गुफा जैसा है झरना, लेकिन काफ़ी रिलैक्सिंग हो गया। बहुत दिनों बाद रिलैक्सिंग झरने के पास। पानी काफ़ी साफ सुथरा है भाई। साफ है ना? हाँ। आज तो पानी बढ़िया साफ है। यहाँ पे देखो, पता चलेगा। केड़ा देखोगी क्या? चलो देख ही लेते हैं थोड़ा। उस दिन तो सांप के साथ मुकाबला हो गया था भाई। आज किसके साथ मुकाबला करोगे? मैं ये पत्थर उठा के देखोगे, देखो फिर से कोई सांप वाप ना निकल जाए। उठाऊं? उठा तो देखो भाई। डर लग रहा है। नहीं, इसमें तो कुछ नहीं है लगता है। नहीं है ना? हाँ भाई, मछली देखो भाई, कितना बड़ा मछली है, देखो दिख रहा है। हाँ, केकड़ा तो नहीं, मछली। मछली जिंदा है या मर गई? बचा है भाई। देखो दिख तो, रहा है निकालो, तो? निकालो तो। दिख रहा है कि नहीं? दिख रहा है, निकालो बाहर निकालिए। भाई चला गया लगता है भाई। दिख रहा है कि नहीं तो कहाँ गई रे मछली? चला गया लगता है। कूद के उस तरफ चली गई क्या? कूद के चला गया, देखा ना? देखा देखा देखा। मोबाइल में शायद दिखा होगा या नहीं, क्योंकि रिफ्लेक्शन आ रहा है तो।
मस्त बड़ा मछली था। वो पानी के साथ पूरा मिल गई थी, मतलब वो कलर के साथ। ये बड़े वाले पत्थर उल्टा के देखेंगे क्या? हाँ देखते हैं भाई, उस दिन तो फेल हो गए तो आज ककड़ा पकड़ के ही रही है भाई। देखो तो, उठाओ उल्टा। मैं आ रहा हूँ पास में। है क्या कुछ? नहीं भाई। कुछ नहीं। इस पत्थर के नीचे हो सकते हैं क्या? हाँ हो सकते हैं भाई, थोड़ा उल्टा के देखो क्या। ट्राई करो तो। बताओ, धीरे से, धीरे, हाथ मत मारो भाई। तुम हाथ ही घुसा दे रहे हो अंदर। दिखा क्या? कुछ पता चल रहा है? मिल गया क्या? छोटे वाला लगता है भाई। कुछ तो मिला है लगता है। अरे छोटा वाला मिला। चिंटी से भाई। ये चिंदी का क्या करेंगे? जाने दो बेचारे को। छोड़ देंगे। हाँ, यहाँ पर छोड़ो तो जाओ भाई। देखते हैं तैरता है कि नहीं। तैर रहे भाई, तैर। जा जा नन्हे मुझे जा। नन्हे मुझसे जा नहीं रहा। तुमसे प्यार हो गया क्या? जा नहीं रहा। मुझे है तो नत्थुलाल के जैसा भाई। चल जा। सांप वाप नहीं लगे तो। वही तो डर है भाई। चलेगा ही लगता है भाई। कुछ नहीं है। कुछ नहीं है। पानी है ना इसलिए चले जाते हैं लगता है। और यहाँ पे देखो एक बड़ा सा लकड़ी भी मिल गया। जाते वक्त इसको लेके जाएंगे। अरे काफी सारी लकड़ियाँ भी मिल गई। देखो, एक तीर दो निशाना है। बढ़िया है भाई। लकड़ियाँ भी काम कर देंगे हमारे। पत्ता है क्या? वो नीचे देखो। ये वाला? हाँ हाँ हाँ। ये नहीं भाई, ये क्या? मुझे लगा कोई केकड़ा का पेड़ है वो। तो ये उल्टा के देखूंगा। देखो तो रहेगा तो कि कुछ भागे निकलता है कि नहीं। मेरी करीब आ गया। टाइट है। टाइट है भाई। ये वाला होगा क्या? ये वाला। पता चल रहा है? नहीं भाई, कुछ तो नहीं है लगता है। नहीं, इसके अंदर भी नहीं। चलो यार, केकड़े वेकड़े तो नहीं मिले, लकड़ियाँ ही सही। यहाँ पे सही रहेगा तो। हाँ सही रहेगा भाई। ये बढ़िया हो गया लेकिन है। दो बड़े बड़े। तुम्हारे हाथ में भी एक है ना? हाँ किसी ने काट के रख दिए थे क्या? हाँ ऐसे ही लगता है। सूखे लकड़ियाँ काट दिए थे ना? हाँ बढ़िया हो गया। हमारे रात भर हो जाएगा पूरा ये हो जाएगा। इतने कोशिश के बाद के भी केकड़े नहीं मिले भाई। क्या कर सकते हैं बोलो। इस एरिया में नहीं लगता है। पिछली बार जो एरिया में गए थे वहाँ तो काफी सारे देखे थे ना। मैंने भी एक पकड़ लिया था एक एरिया में ऐसे ही। हाँ रात के टाइम नहीं पकड़ा था एक? हाँ हाँ पकड़ा था भाई। बड़ा वाला। उस दिन मस्त पकड़ दिया भाई। भाई पहली बार पकड़ा था, डर के मारे इधर दुख दुख रहा था, हाथ पूरा मुंह से बाहर निकल नहीं वाला था। हिम्मत करके पकड़ लिया। तो भैया क्या भाई? मैं छोटे छोटे करता हूँ। हाँ, एक तगड़ी वाला चाय बना दो भाई। चाय बना लूँगा। हाँ मस्त सा ठीक है। मलाई मार के नमक डाल के हाँ। एक मस्त वाला चाय बना लाल लो भाई। मिर्च धनिया पाउडर भी डाल के बना देता हूँ। पूरा तगड़ी हो जाएगी एकदम। चिकन मत ना डालना भाई। ये की आवाज सुनेगा क्या? मधुर आवाज। नेचर में जो फीलिंग और कहाँ मिलेगा बोले। तो भाई चाय ही तो पियोगे या कॉफी पियोगे? तुम चाय प्रेमी हो या कॉफी प्रेमी हो भाई? आज चाय ही बना लो भाई। नहीं, मैं भी चाय प्रेमी ही हूँ भाई, इसीलिए टेस्ट कर रहा था तुमको।
चाय कौन 200 रुपया दे कर चाय खाता है भाई। चलो गजब की चाय बनाएंगे। पहले थोड़ा ये पानी गर्म हो जाए, उसके बाद दूध का सेटअप करेंगे। भाई स्पेयर में आज ना सिर्फ एक ही गैस है सिलेंडर, और वो ऑलमोस्ट खत्म होने को, उसमें सिर्फ चाय ही बन पाएगा। तो लकड़ियों से कुछ काम चल जाएगा ना अपना। हाँ हो जाएगा भाई। पानी तो गर्म हो गया तो कुछ हो जाएगा ना। हाँ हो जाएगा भाई। जैसे एक नए तरीके से बनाने वाले हैं, जानते हो क्या भाई? जो भी बनाएंगे अभी से बता दूंगा क्या। ठीक है चलो थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। ये देखो वो कहाँ गया, ये देख रहे हो, क्या भाई ये? एल्यूमिनियम फॉइल है भाई। इसमें कुछ देसी टाइप का कुछ बनाएंगे, मतलब जैसे कैंपिंग का फील आएगा सर। अच्छा लगेगा ना। हाँ भाई, मुझे भी नए नए तरीके से बनाने में बहुत मज़ा लगता है भाई। हाँ मुझे भी भाई इसीलिए तो। एक बार मालूम है तो भाई, क्या वो क्या बोलते हैं, इतना बड़ा था ना भाई, वो कुंदा बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं? अच्छा वो खरबूजा टाइप का, कद्दू। अच्छा कद्दू, हाँ उसमें भाई बिरयानी बना लिए थे तुम, कोशिश किए थे। हाँ वो मुझे थोड़ा ऊट-पटांग हरकत लगा ऑनेस्टली उसमें मैं सहमत नहीं था भाई, मुझे भी डाउट था। लेकिन हमारा कितना वीडियो होगा भाई वो पिछले साल लगता है। वो कद्दू का अंदर हाँ, चिकन पकाया दिया था, नीचे से आग जला दिया, वो कद्दू ही जल गया। फोन और एक किस्सा याद है पिछले साल का, एक डीप जंगल में भी गए थे, एक्सप्लोर किए थे भाई। क्या क्या एडवेंचर कर चुके हैं हम देखो पिछले साल है। मतलब डुओ में, हाँ सोलो में तो पहले मैं किया करता था, लेकिन ये डुओ में करते करते देखो 1.5 साल हो गया लगता है। हाँ भाई। और बारिश के टाइम एक याद है पिछले साल, हाँ क्या जोरदार बारिश हुई थी, बिजली हुई थी। वो रिजर्वर के पास नहीं रुके थे हम, हाँ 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 वहाँ पे खीर बने थे। ससुर फाइट याद है, ससुर फाइट तुम्हारे ससुर जी फाइट कर रहे थे और मैंने भी ना कुछ दिन बाद, मतलब कुछ महीने बाद उसी एरिया में कार कैंपिंग किया था। ठीक है, सोलो में किया था भाई। उस दिन भी क्या बिजली गिरी थी। मतलब मैं यहाँ पे कैंपिंग कर रहा हूँ, सामने ज़्यादा नहीं, एक 20 या 30 फीट दूर, जानते हो, हाँ इतना बड़ा बिजली गिरा भाई, पूरा दिन के जैसे चमक गया। हाँ। सोलो कैंपिंग कर रहा था कार के साथ, गाड़ी में घुस गया मैं तो डर के। उस दिन का एक्सपीरियंस भी नहीं भूल पाऊंगा, अकेले था वो सोलो में। अकेले में रोएगा तो हाँ, थोड़ा डर लगेगा था भाई। और उस दिन क्या बनाया था, वो ड्राई फिश है ना, कोकोली का ड्राई फिश बनाया था मैंने, देखा था ना वीडियो में हाँ, तुमने? हाँ, हाँ। वो बनाया था ना उस दिन, क्या बिजली भाई। सनीडे बढ़िया है भाई, मस्त है। वो ब्लैक पेपर पाउडर भी डाला ना मैंने, काला धनिया तुम्हारा, इसीलिए। अच्छा गया भाई, बढ़िया है। और एक बात भाई, आजकल विंटर के सीजन में ही बढ़िया, देखो फूल कैसे खिला है, देखो ये जो सफेद सफेद फूल ना, हाँ इस विंटर फूल के टाइम में ही होते हैं ना ये। इस फूल को क्या फूल बोलते हैं भाई? इस फूल को मुझे भी नहीं पता भाई, हमारे यूट्यूब फैमिली में बताएंगे, आपको पता है तो इस फूल को क्या बोलते हैं। बढ़िया सफेद सफेद फूल होते हैं, लेकिन खूबसूरत, मुझे नज़ारों को और भी एनहांस कर देते हैं। लगता है रात को कूट सकते हैं, नहीं तो इससे पहले बारिश कूट दे, आग वाग जला के वो जो मस्त वाला खाना आइटम बनाने वाले हैं वो बना लेंगे। हाँ। एक बार वो जरा तैयार हो जाएगा तो प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके लिए बाहर ही आग चाहिए ना। चाय पी के फटाफट से काटना कुटना कर देते हैं भाई, उसका प्रोसेस कर देते हैं। ठीक है, चलो भाई इतने में देखते ही देखते देखो रात भी हो गई ना, काफ़ी रात हो गई भाई। अभी आइटम के लिए प्रिपरेशन करेंगे, काफ़ी अनोखे तरीके से कोशिश करेंगे आज बनाने के लिए, जितना हमसे हो पाता है कोशिश करेंगे अपने से जी जान से पूरा। ठीक है, हाँ भाई, प्याज टमाटर धनिया पत्ता मशरूम है, और साथ ही साथ पनीर भी है। तो बहुत ही लजीज और अलग तरीके से होने वाला है।
हाँ लजीज का तो पता नहीं, लेकिन नया तरीका जरूर होगा। तो आज ही बना देंगे दोस्तों नई तरीके से। लजीज का पता नहीं भाई, ये बनने के बाद ही पता चलेगा। हाँ अभी से कैसे बता सकते हैं लजीज बनेगा या क्या बनेगा। तो देखो मशरूम तो मैं मतलब ये पनीर वनीर ये प्याज टमाटर इससे काट लूंगा, तुम इससे मैनेज कर सकते हो। ये हमारा जो क्रशर है ना, हाँ हाँ उसका ब्लेड है। ऐसे वैसे भी 2 पीसेस करने हैं, ऐसे पकड़ के थोड़ा हल्का से कर पाओगे या डर लगेगा? हाँ काट देंगे भाई। ऐसे करके 2 पीसेस, अगर मशरूम को 2-2 पीसेस कर लो, तब तक मैं ये थोड़ा काटना कूटना कर दूंगा, फिर बचा कुचा इसमें काट लेंगे। नहीं तो हाँ ठीक है, हो पाएगा। तो हाँ हो देखो जाएगा। पूरा केयरफुल। हाँ हाँ हो जाएगा। थोड़ा वो ज़्यादा ही वो तेज होते हैं थोड़ा। तेज कहाँ पे भाई? ये वाला ये तेज है ना, ये वाला तेज है। देखना पड़ेगा। देखो तो इस साइड है, देखो इसका, ये लास्ट वाले का इस साइड है नीचे से। हो जाएगा। इसको भी देख के काटना पड़ेगा। हाँ हाँ ऐसे करके हो जाएगा ना? हो रहा है, देखो हाथ में ना लगेगी। हाँ हो जाएगा भाई। ये क्या है मेरे लिए कुछ भी नहीं है। कैसे काटना है? हाँ ऐसे 2 तो पीसेस ही करेंगे, ठीक है। 2 पीस करने से तो हो जाएगा। चलो मैं सोच रहा था क्या, इसको ग्राउंडर कर देंगे क्या? किसको? मशरूम को? हाँ नहीं नहीं, बहुत ही अलग हो जाएगा। मशरूम को ग्राइंडर कर दोगे? नहीं, आज का जो वो एल्यूमिनियम फॉइल में बनाएंगे ना, वो ग्राइंडिंग करने में कुछ भी नहीं होगा। उसके लिए पीसेस ही चाहिए हमको थोड़ा। ये बड़ा सा टमाटर काट देता हूँ मैं। काट दो। टमाटर भी काफ़ी स्ट्रांग है। भाई टमाटर इतने बड़े होंगे या और भी छोटे छोटे कर दूँ थोड़ा? बढ़िया हो रहा है भाई। इतने छोटे हो जाएंगे टमाटर? हाँ हो जाएगा। ऐसे खुरा पत्ती दिमाग कैसा निकला भाई ये थोड़ा निकल आता है भाई कभी कभी। तुम क्या सोच रहे हो, खुराफाती दिमाग क्या तुम्हारे पास ही है क्या? मैं भी रखता हूँ भाई थोड़ा थोड़ा। मुझे पता नहीं था भाई। ये हमारा क्या ग्राउंडर मिसिंग, उसका ब्लेड में यूज इस्तेमाल कर लूंगा। हाँ। बढ़िया हो रहा है। चलो टमाटर भी हो गए। यार अचानक से ना फिर से बारिश आ गई, इसीलिए हमने लकड़ियाँ इधर इकट्ठा कर लिया टेंट के अंदर ही। ला भाई बच्चे कुचे भी डाल देते हैं इसके अंदर, सेफ रहेंगे। देख रहे हो बारिश अचानक से। हाँ भाई फिर से बारिश बंद हो गई। अचानक से बड़े बड़े बूंदे गिरने लगे तो हम डर गए, शायद जोर से बारिश आ जाए तो प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर लकड़ियाँ भीग जाएंगे, काम नहीं कर पाएंगे। अभी थोड़ी देर देखेंगे, हम निगरानी थोड़ा रखेंगे क्या हाल होता है। फिर से बारिश आती है नहीं आती है। वैसे और भी बहुत सारे काम हैं, ये देख रहे हो बेलन। आज क्या बनाने का इरादा है बोल रहे हो? इरादा है भाई? गर्मा गर्म पूरियाँ बनाएंगे भाई, बहुत दिनों बाद। हमारे यूट्यूब फैमिली में बोल रहे थे कभी पूरी बनाओ भाई, और पूरी के साथ खीर बनाने के लिए बोल रहे थे। हाँ आज लेकिन खीर का तो प्लान नहीं है, कोई एक ही चीज़ बन सकता है एक साथ। तो पूरियाँ बनाएंगे और उसके साथ ये वाला कुछ अलग तरीके से बनाएंगे इसके साथ गर्मा गर्म, ठीक है। फिर से आ रही है क्या भाई? हाँ हो जाएगा भाई। अब ये ना इनके निकाल लेंगे अलग करके, डायरेक्ट डाल देंगे, बढ़िया हो जाएगा एल्यूमिनियम फॉइल में। ऐसे यहाँ पे रख दें, कमाल का बनेगा भाई। हरी मिर्च बढ़िया है भाई। पूरा तीखा बनाएंगे ना, स्पाइसी पूरा एकदम, है कि नहीं? इसे बीच में से पनीर को 2 पीस कर लेता हूँ।
इतने छोटे छोटे पनीर हो जाएंगे तो। हाँ हो जाएगा भाई। और धनिया पत्ता कितना? धनिया पत्ता भी थोड़ा ऊपर से डाल दो। ये सब देख के थोड़ा अंदाजा हो रहा है जो भी बनेगा गजब का बनेगा, लेकिन आज तो। हाँ भाई, अभी से खुशबू आने लगा है मुझे। हो जाएगा इतना भाई? हाँ और थोड़ा डाल दो, और बस थोड़ा सा। हो जाएगा इतना? यहाँ पे अदरक लहसुन डाल दूँ? हाँ डाल देंगे। ये बढ़िया हो गया भाई, पनीर काट के डाल दिया, धनिया पत्ता अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे ना अभी। हाँ भाई। मिर्ची हो गया, मशरूम तो पहले से डाला हुआ है अभी। ठीक है, तुम अदरक लहसुन पेस्ट डाल दो, उसके बाद बाकी सारे स्पाइसेस मिलाऊंगा मैं। हो गया? हाँ हो गया। हल्दी पाउडर, चिली पाउडर। भाई चिली पाउडर खाओगे तो? हाँ खाना है भाई आज तो। या डर के भागोगे? नहीं अब तो खाना है भाई, आज पूरा जबरदस्त खाना होना वाला है भाई। पूरा जबरदस्त, या तो आर या तो पार, ठीक है। या तो टेस्टी बनेगा या तो बकवास बनेगा। बीच में नहीं रहेगा। लेकिन तैयार हो तो? फुल तैयार है भाई ऐसे एक्सपेरिमेंट करने के लिए। आज तो पहली बार हो रहा है भाई इस दमदार खाना। चलो धनिया पाउडर डाल दिया, देखो भूखे सोना पड़ेगा नहीं तो रात को। नमक भी डाल देंगे अभी से ही। हाँ डाल दो भाई, नहीं तो हर बार क्या होता है नमक भूल जाते हो। वही तो, फिर भूल जाएंगे तो इस आइटम में मेकअप नहीं होगा फिर। और ये मसला थोड़ा डाल दो भाई, क्या ब्लैक पेपर है ना? ये चाय पत्ती है भाई, कमाल करते हो तुम, मरवाओगे। ये चाय पत्ती देख के पता नहीं चल रहा है क्या तुमको? ये मुझे तो ब्लैक पेपर जैसे लगा भाई। ये क्राइम मास्टर गोगो के साथ मिले हुए हो, आंखें हैं या गोटियां हैं भाई तुम्हारे? थोड़ा साइड में रखो ना भाई, चाय बना के मोजी में रोकेगा तो पका देंगे ना। कमाल करते हो, मुझे क्या पता तुम चाय पत्ती को ऐसे सोच के डाल दोगे करके। अब एक स्पेशल चीज बताऊं, ये देखो तुम्हारा फेवरेट भैया सुहाना। हाँ अच्छा किया भाई। ये है पनीर मक्खन वाला मिक्स, टिक्का मसाला नहीं मिला मुझे, इसलिए काम चला। ये भी बढ़िया टेस्ट आएगा लेकिन लगता है। हाँ है ना? बढ़िया है भाई। मैं तो पत्थर को भी जीरा दूंगा भाई। अब आखिर में इसको भी क्यों छोड़ेंगे? कसौटी जिंदगी के कसौटी मोटी भी डाल देंगे ना, थोड़ा कसौटी मोटी तुम्हारा फेवरेट। ये कसौटी मोटी है भाई। कसूरी मेथी भाई। हर बार मैं भूल जाता हूँ भाई, ये कसौटी मोटी ये क्या क्या कसूरी मोती थोड़ा ऐसे क्रश करके डाल देंगे। इसका पेट नहीं देखा भाई कभी में तो। पेट क्या बोलते हैं? पेड़ भाई। पेड़, अच्छा पेड़। चलो आखिर में थोड़ा ब्लैक पेपर पाउडर भी डल गया, तेल डाल देता हूँ। ठीक है? हाँ ठीक है भाई। ये आइटम भी काफ़ी है ना, तेल सही से नहीं जाएगा तो नहीं पकेगा। ठीक है, थोड़ा मिला लो, उसके बाद देख के और तेल डालेंगे नहीं तो। और क्या पड़ेगा भाई इधर? हो गया भाई इतना, हो गया? और क्या डालेगा? दुनिया भर की चीज़ तो डाल चुके हैं हम। तो इसको देखो चम्मच चाहिए क्या मिला पाओगे? मिला दूंगा भाई, ऐसे धीरे धीरे हल्के हल्के से। हाँ ये बढ़िया आइडिया होगा ना? हाँ बढ़िया। अरे सॉलिड मिला रहे हो तो किसी रेस्टोरेंट में काम कर रहे थे क्या पहले? ऐसे खुरापाती दिमाग ऐसे ही खुद आ जाता है भाई ऐसे आइटम देख कर। नहीं तुम तो प्रोफेशनल शेफ जैसे मिला रहे हो पूरा। एक भी बाहर नहीं गिर रहा है फिर। हाँ पूरा प्रोफेशनल तरीके से सब मिल रहा है ना। होटल बना लिए हो क्या अभी? अरे होटल कुछ बनाओगे बोल रहे थे ना, तो आइटम सॉलिड बनेगा तो। हाँ मस्त है भाई। तो दांत देते हो मेरे हाथों को, हाँ भाई। मेरे दिमाग को। हाँ भाई, तुम्हारा मुंह को दिमाग देता हूँ भाई। मुंह को दिमाग देते क्या बोल रहे हो? तुम्हारे हाथों में तो जादू ही लगता है। हाँ भाई। किस फिल्म देखा था भाई? हाँ वो वाला जादू नहीं भाई, वो जादू तो उड़ के चला गया आसमान में। इसको नॉमिनेशन नहीं करेंगे क्या? नॉमिनेशन क्या होता है भाई? वो कितना घंटा छाड़ते हैं ना। मेरिनेशन बोलते हो क्या? हाँ हाँ वही भाई। कमाल के बंदे हैं भाई, मेरिनेशन को नॉमिनेशन बोल रहे हो। मैंने सोचा यहाँ पे कोई अवार्ड फंक्शन हो रहा है क्या, नॉमिनेशन चल रहा है।
लेमिनेशन बोल देते, जेरोक्स मशीन में लेमिनेट कर देते इसको है। भाई अभी आग जलाना है और मैरिनेशन की जरूरत नहीं, ये हो जाएगा ना, डायरेक्ट पक जाएगा। तो इतने बड़े बड़े हो जाएंगे। हाँ हो जाएगा। देखो डबल ऐसे क्रॉस कर लेंगे ना, डबल क्रॉस। पता है डबल क्रॉस किसे बोलते हैं? नहीं भाई। जो ठगते हैं ना दूसरे को, उसे डबल क्रॉस करना बोलते हैं। तो आज क्या हम मशरूम को ठग लेंगे, डबल क्रॉस कर लेंगे। मसाले भी अच्छी तरह से जितने भी इंग्रेडिएंट थे उन सब के अंदर चले गए हैं, अच्छी तरह से मिल गए हैं। तो डाल दो भैया। तो डालूं भाई? धीरे करके डालना है। देखो भाई, उधर सब ठीक रखना। हाँ मैं पकड़ा हूँ, डालो। होगा ना? हाँ क्या मस्त हो रहा है। लुक देखो, खुशबू देखो, अभी से ही सॉलिड बनेगा आज तो। इसको थोड़ा लेवल कर देना है, ऐसे चौकोन जैसे पैकेट बनाएंगे, चौकोना करके, ठीक है। एक तरफ से ऐसे करेंगे, मस्त लुक है भाई, ये तो बढ़िया बन जाएगा लगता है। ऐसे और ऊपर एक फोल्ड देना लगता है। देंगे देंगे देंगे, सब्र करो भाई, रुको जरा। देंगे देंगे बोल रहे हो, टेंगे टेंगे बोल रहे हो? नहीं देंगे बोल रहा हूँ भाई, टेंगे नहीं बोल रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ टेंगे टेंगे देख के टेंगे टेंगे हो रहा है क्या? नहीं मैं वो नहीं देखता भाई, टाइम कहाँ मिलता है वो टेंगे टेंगे देखने के लिए। तुम्हारे मुंह से ही सुन रहा हूँ आज पहली बार। ऐसे डालेंगे, और बीच में होल चिकन बनाया ना, वो भी जल गया था बीच में। नहीं वो तो बढ़िया था भाई, वो कहाँ जला था? बीच में खाए थे ना हमने होल चिकन बढ़िया से बना के। एल्युमिनियम पेपर किया, जल गया था। नहीं नहीं वो तो ठीक बना था। ठीक बना था। हाँ रेडी है पैकेट बनने के लिए। हाँ मस्त है भाई। चलो तो जला लो। हाँ जलाओ भाई। एक बात जानते हो, ये फ्लेम वाला बढ़िया काम करता है, लेकिन काफी दिन हो गए ना इसको भी। बढ़िया काम कर रहा है। हमारा खरीदने किया, हाँ पैसा बार बार पड़ा भाई। मतलब पैसा वसूल हो गया बोल रहे हो? हाँ भाई। मतलब धमाकेदार हट के थोड़ा आइटम प्लान करते हैं, तभी बारिश आके इसको पानी फेरने के चक्कर में रहती है। जब बारिश खोजते हैं हाँ तो बारिश नहीं आता है। वही प्रॉब्लम है भाई। सोच रहा हूँ क्या हो रहा है ये। बढ़िया सॉलिड आग हो गया भैया, लेकिन जो भी कहो। हाँ भाई। बारिश की वजह से जो भी थोड़ा मतलब नमी था, वो नमी की वजह से थोड़ी थोड़ी ठंडी लग रही थी ना, अभी अच्छा लग रहा है। लेकिन जो विंटर वाली ठंडी वो गायब है दोस्तों। एक्चुअल में क्लाउड के आने से ना ठंड एकदम गायब है कि नहीं भाई? हाँ भाई। ये बारिश ना होती तो हम जैकेट वैकेट पहनते। फिर भी रात को ठंडी हो गया लगता है। हाँ रात को ठंडी हो सकती है, जब ज़्यादा रात हो जाएगी ओस गिरेगी लगता हाँ ओस गिरेगी काफ़ी। क्या खुसर खुसर सुना दे रहा है क्या भाई? जैसे ही कुछ लगा मुझे। भालू वाला इलाका है ना, कहने से क्या भाई? बोल रहे थे कि नहीं भालू वालू कुछ चलते हुए आएगा, हमको पता भी नहीं चलेगा, तो प्रॉब्लम हो जाएगा फिर। पहाड़ी के ऊपर से देखो आके बाकी कुछ चमकेंगी तो चमक रहे हैं, नहीं तो क्रीक है ना, क्रीक के पास पानी पीने आएंगे तो पता नहीं चलेगा फिर। तो हो गया लगता है भाई। आग हो गया। हाँ रख देंगे। रख दो। चलिए दोस्तों, अपना पहला एक्सपेरिमेंट इतने दिनों बाद सफल हो जा रहे हैं। प्योर वेज है हाँ आज, लेकिन कमाल की बात है गिरी। मैंने देखा तो भाई ये तो चिकन चिकन मिला है लगता है। तो कहाँ चिकन मिलेगा भाई, डिब्बा मार रहे हो तुम भी। पूरा एकदम प्योर वेज आज है। सही है क्या? हाँ सही है भाई। उल्टाने सुलटाने के लिए एक ये क्लास भी है,
इसे पकड़ के उल्टा पाएंगे तो ये गिर जाएगा, ये टूट जाएगा। घुमा घुमा के जलाएंगे भैया तो चलेगा ना। हाँ बढ़िया हो गया, ये भी बढ़िया काम आ रहा है कि नहीं। हाँ नहीं तो फूक फूक के लंग्स को पूरा तकलीफ होता था कि नहीं। भाई जलेगा तो नहीं? थोड़ा पलट के देखता हूँ भाई। देखो तो धीरे से है। भैया हाँ भाई। एक और राउंड सुलटा के देखोगे, मतलब उल्टा के देखोगे? हाँ तुम्हारा भी तुमने फिसलता है लगता है भाई। हाँ तुम्हारे साथ रह रहे कि मेरा भी हो गया भाई, क्या करूँ। उल्टाओ तो। हो गया तो हाँ बढ़िया। मस्त। अभी ज़्यादा आग नहीं डालेंगे, वही अंगारे में ही पकाइए तो ये अच्छा रहेगा। यहाँ जो लकड़ियों के अंगार क्रिएट हो रहे हैं ना, उसमें ही पकेगा। ज़्यादा आग डाल देंगे तो जल जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना। हाँ भाई। इसको उल्टा के पकाना है भाई, नहीं तो जल जाएगा ना। तो आप भी थोड़ा देखिए दोस्तों, ऑब्जर्व कीजिए। कहीं पर कुछ भी अगर हम गलतियां कर रहे हैं या फिर कुछ छूट जा रहा है हमसे, तो कमेंट्स में ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा। अगली बार से फिर से जब बनाएंगे ना, सुधारने की कोशिश करेंगे। वहाँ भी काफ़ी जानने वाले होते हैं कि कुछ गलतियां हम करते हैं, सुधारने के लिए अच्छा रहता है थोड़ा। एक बार बात कहना भूल गया भाई। क्या? हमारा 50 के सब्सक्राइब होने वाला है भाई। हाँ 50 के सब्सक्राइबर जल्दी होने वाले हैं। 50 के बिल्कुल करीब आ गए हैं। और मैं तो सोच रहा हूँ जब 50 के हो जाएगा ना, एक नया वाला ब्रांड न्यू हटके टेंट भी लेंगे। जैसे हटके खाना बनाया, जैसे हटके टेंट लेंगे, मस्त टेंट लेंगे, मस्त वाली कैंपिंग करेंगे उस दिन, स्पेशल कैंपिंग। हाँ भाई। तो ऐसे ही हमारा चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब भी करते रहिए दोस्तों। बिल्कुल। और ऐसे ही सपोर्ट करने के लिए हमारा साइड में QR कोड आता होगा, ऐसे ही सपोर्ट। बिल्कुल, अगर आप चाहे तो सपोर्ट कर सकते हैं QR कोड में भी। क्या लगता है तुम्हें, हो गया होगा या और पकाइए या निकाल के देखें? और थोड़ा उल्टाएंगे भाई। देखो नहीं तो अंगार बन जाएंगे फिर से। नहीं हो जाएगा, उल्टा उल्टा से पढ़ने से हाँ सही में होगा भाई। काफ़ी गर्मी भी है, देख रहे हो पास में। पलट ही लेता हूँ अभी। लगता है देखते हैं भाई क्या हुआ है। हवा अंदर तक है ना। थोड़े थोड़े मसाले लीक हुए हैं, चलेगा कोई बात नहीं। हमको तो पकना चाहिए अंदर बस। मस्त गर्म है। अरे वाह, क्या पक गया है भाई, मस्त हुआ ना। खोलो खोलो खोलो। अरे रे रे, बढ़िया बढ़िया। ऐसे उठा सकते हैं क्या दोनों? देखो तो, मिलके उठाते हैं, थोड़ा हमारे YouTube फैमिली के करीब लेके जाएंगे। दोस्तों देखिए कैसा लग रहा है आपको टेक्सचर, पका है तो सही से। वाह खुशबू, क्या खुशबू भैया। इसका धुआं देखो। हाय हाय। हाँ क्या खुशबू भाई, रहा नहीं जा रहा है सच में। मजा आ गया भाई। ये तो हमारा सक्सेस हो गया भाई। ये तो सक्सेस हो गए। हाँ बढ़िया से पक गए। देखो टेक्सचर आ गए, कलर आ गए, पक गए, क्या गल गए भाई। भाई। और ललचाओ मत भाई, मुझसे रहा नहीं जाएगा। देखो चलो भाई इसमें शिफ्ट कर दो। मस्त पक गया है। एक बात अच्छा लगा, जला नहीं कुछ भी। हाँ मुझे बस वही चीज़ का थोड़ा डर था। अभी इसको रख देते हैं इसे। तो दोस्तों तैयार हो चुके हैं अपना अगला आइटम बनाने के लिए। गरमा गरम पूरियाँ तलेंगे ना भाई। हाँ भाई, तो आटे का जो डो है वो मैंने घर से बनाकर ही ले आया था। यहाँ पर बस बेलना है
और तलना है। तलेंगे मतलब क्या, थोड़ा फ्राई जैसे कर लेंगे और क्या। इसका हैंडल किधर गया भाई, पकड़ने वाला, वो लेके आता हूँ। सब कुछ सेटअप हो गया था घर में, यहाँ पे बस बेल लेंगे और सूखे आटे भी लेकर आए हैं, बेलने के लिए भी आसानी हो जाएगा। और यहाँ पे आने का रीज़न ये है, एक तो थोड़ा प्लेन हो जाएगा तो तलने के लिए आसानी, ऊपर से आग भी रहेगा पास में, तो आग सेकते सेकते बनाएंगे अच्छा लगे। ये क्या बोलते हो? हाँ भाई, अभी थोड़ा ठंडा बढ़ने से शुरू हो गया भाई। अब धीरे धीरे बढ़ेगी ठंडी, रात होते होते और भी ठंडी लगेगी। देखो क्या डो है भाई, बहुत बढ़िया है। और ये आटे का है, मैदा का नहीं है, इसमें 0% मैदा है भाई, 100% आटा है। आटा सूखे आटा मिलाना पड़ेगा कि नहीं, कितना बेलते बेलते होएगा? थोड़ा देखते हैं तो, हाँ थोड़ा सूखा मिलाना पड़ेगा लगता है। सारा का सारा तेल मैंने डाल दिया भाई। यहाँ पे प्लेन सरफेस समझा, फिर भी थोड़ा सा ढलान है ही। देख रहे हो तेल किस तरफ जा रहा है, देखो। लेकिन फिर भी चल जाएगा यहाँ पे थोड़ा, वहाँ पे तो बिल्कुल ही मुमकिन नहीं था भाई। ये क्या कोरापुट का मैप बना रहे हो क्या? ऐसे ऐसे करना है भाई। कोरापुट का मैप जैसा लग रहा है मुझे। तुम कोरापुट में रहते हो? तुम कहाँ रहते हो, चांद में रहते हो क्या? मुझे आज पता चला भाई। कमाल करते हो। ऐसे वो ऐसे परब करते में जैसे देखा था, ऐसे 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 कुछ कर रहे थे। हाँ ना भाई, ऐसे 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 करते हैं ना, ऐसे ही कुछ कुछ ऐसे ऐसे लंबे लंबे करके भस करके फेंक रहे थे ना। ऐसे मारना पड़ेगा भाई। अब तुम वो स्टंट मत दिखाने लग जाना यहाँ पे भाई, आराम से ही डालेंगे। उनके काफी दिनों का तजुर्बा होता है ना। ये तो तुम वहाँ पे डालने जाओगे, ये मेरे मुंह पे आके चिपकेगा आके। देखो नहीं, देखा, इसी बात में कर रहा था। कैसे हो रहा है भाई? कैसे कैसे लोग रहते हैं भाई? तेल गरम हुआ नहीं है, और होना चाहिए था थोड़ा गरम। गर्म होना चाहिए था भाई, गर्म ही नहीं हुआ है। क्या बोले भाई? क्या क्या बोले भाई? मेरे सर के ऊपर से गया। कहना क्या चाहते हो बोलते थे। वही मैं सोच रहा हूँ, बोल क्या रहे हो तुम? अरे ये तो वो होटल जैसे बन गया बढ़िया से, क्या फुल गया देख रहे हो? हाँ, मस्त हो रहा है भाई। ये तो काम आ गया बोले तो हमारा। हाँ, धीरे धीरे मैं थोड़ा डेवलप करता हूँ लगता है। हाँ प्रोफेशनल होते जा रहे हो। देखो अभी होटल वोटल मत खोल लेना भाई, एक्टिंग के लाइन में तो चले गए, वो होटल के लाइन में चले जाओगे, फिर यहाँ कैंपिंग कौन करेगा? आटा दलकर हो गया ना 3 घंटा। 3 घंटा, ये 5 घंटे हो गए भाई इसको डो बनाते हुए, इसीलिए फूल रहा है ना। इसलिए फूल रहा है। हाँ ये भी सही है। हो गया भैया, कलर आ गया देखो। हाँ हो गया भाई, निकाल लूँ क्या? हाँ निकाल दो। हाँ मस्त कलर आ गया इस तरफ से भी। लेकिन एक गलती हो गई भाई, पता है क्या भाई? टिश्यू पेपर लाना भूल गया भैया, चलेगा क्या? हाँ चलेगा भाई, दौड़ेगा। वाह क्या पूरी भाई, क्या पूरी देखो, बाद में दिखाएंगे। वो भी हो गया, डाल दो गया भाई, डाल दूँ? हाँ धीरे से डालना है। हो गया। क्या लुक है भाई, बढ़िया चल रहा है। हाँ तो पूरा गजब भाई, सब कुछ परफेक्ट हो रहा है। ये कैसे हो सकता है भाई? हम तो जो भी बनाते हैं कुछ ना कुछ गड़बड़ी होता है हमेशा। आजकल सुधर रहे हैं लगता है मुझे थोड़ा थोड़ा। आज पूरा प्रॉपर। एक्चुअल में भैया आज जिस तरीके से बन रहा है ना, ये एक्चुअली परफेक्ट तरीके है, मज़ा आ रहा है। इस तरफ से तो कलर आ भी गया देखो। हाँ मस्त आ रहा है भाई। अब इसे खा जाने का मन कर रहा है भाई। हाँ तुम थोड़ा उधर देखो तो, क्या आ रहा है? भालू आ रहा है क्या? खा लो क्या?
हाँ पूरा क्या पॉलिटिक्स गेम चल रहा है भाई। वैसे तो तब भालू आ रहा है वो बोल के इधर निकल जाओ। ऐसे टेस्टी खाना देख के किसे भूख नहीं लगेगा बोलिए दोस्तों, आपको लग रहा है कि नहीं? मतलब एल्यूमिनियम फॉइल में जो पकाया वो भी बढ़िया परफेक्शन में बन के निकल गया, अब ये भी बढ़िया बन रहा है, और क्या चाहिए? हाँ भाई आज कुछ भी गड़बड़ी नहीं। देखो आज पूरा प्रॉपर हो गया। देखो भाई मेरा बेलने का तरीका भी देखो पूरा गोल गोल। हाँ, पहले का थोड़ा कोरापुट का मैप बन गया, फिर बाद में सही हो गया। डालोगे? डालू डालो भाई। देखो भाई हो रहा है तो। हाँ बढ़िया हो रहा है। पकड़ पकड़ के डालो जैसे बेंड ना हो। हाँ बढ़िया, ये बढ़िया। मस्त फूल रहा है भाई। बढ़िया फूल गया। अरे भैया जंगली चूहा देखो, दो कटक जाऊँ क्या मैं? अरे देख लिया क्या? क्या भाई? मैं देख रहा हूँ ना पीछे से। पीछे भी दो आंखें हैं बोल रहे हो क्या? तो मेरे चार आंखें बोल रहे हो क्या तुम्हारे? मेरे 4 है भाई। जंगली चूहा वैसे होते हैं क्या? मैंने मजाक मजाक में बोल दिया थोड़ा। अरे मुझे भी पूरा जंगली बिल्ली सुना था, जंगली चूहा भी होता है क्या? मुझे पता नहीं भाई। बताना तो जरा पता करके। बढ़िया से इस तरह से पक गया तो आखिरी बचा है क्या? आखिरी बचा है भाई। अरे तेल नहीं लगा था हाथ में? नहीं भाई। मस्त हुआ ना? बढ़िया हो गया ये। मस्त फूल गया। क्या फूल रहा है भाई? ओए होए होए होए, मजा आ गया भाई आज तो। ये हुई ना बात भाई। बढ़िया कैंप फायर बन गया भाई। अभी पूरी अभी रेडी है, और पनीर मशरूम ये जो बना है भाई, क्या खुशबू, शानदार है कि नहीं? जबरदस्त भाई। और पूरियाँ भी देखिए एकदम कड़कदार पूरियाँ। कितने पूरी बन गए भाई? 3, 1 2 3 4। चलो तुम 4 खा लो यार, मैं 3 ही मुझे सफिशिएंट है, मैं ज़्यादा नहीं खा पाऊँगा। ठीक है भाई, बढ़िया तो हो गया है। मस्त हो गया है। कैंप फायर भी बढ़िया हो गया है। हाँ बीच में ना हल्की हल्की 1-2 बूंद बारिश फिर से हो रही थी। इससे पहले और ज़्यादा बारिश हो जाए, खाना खत्म करके अंदर चलेंगे, ठीक है? हाँ ठीक है भाई। टेस्ट करेंगे भाई। अच्छा ये देखो भाई क्या हुआ है आज का। ये तो बिस्किट की जैसा टूट रहा है भाई, कड़म कड़म करके। पहले खाली पूरी चखता हूँ, ठीक है? देखते हैं। मैं भी भाई। सॉलिड है तो। ये तो बिना कुछ करी मसाले के भी खाया जा सकता है यार। ये लपटे उड़ के टेस्ट में तो नहीं गिरेंगे? ये तो धूल में है। मशरूम थोड़ा ट्राई करेंगे। देखते हैं मैं मिला के थोड़ा ना। मैं खाली मशरूम से ट्राई कर रहा हूँ थोड़ा, इसका टेस्ट जानने के लिए। हाय हाय हाय। गजब का टेस्ट भाई। मस्त हाँ। पनीर भी थोड़ा वो भी बनता है ना। वाह, मान गए भाई, बढ़िया बन गया है। पूरा जायकादार है भाई, एकदम लजीज। इतना तीखा भी नहीं, और मेरे पास तो एक मिर्ची भी आई है, मैं तो मिर्ची भी खा जाऊंगा भाई। हाँ, इतना खा टेस्टी खा- बना खा है। लो भाई। चलो अब पूरी को लगा के भी खाते हैं। बहुत बढ़िया है भाई। सचमुच में भाई मजा आ गया भाई। और ये मज़ा हम अपने सारे यूट्यूब फैमिली को देना चाहते हैं भाई। मैं भी भाई। आग का मजा भाई। बस मुझे डर है ये जो चींटी उड़ रहे टेंट के ऊपर ना गिर जाए।
नहीं बारिश तो हुई है थोड़ी सी, भीगा हुआ है टेंट भी। मस्त आग हो गया लेकिन विंटर के सीजन में आग के बैठकर और जंगल में भी और भी जैसे मजा आग हो जाए ना, हम्म, चार चांद। पूरी भी एकदम बिस्किट माफिक देखो। बढ़िया भाई सही में। ये देखिए दोस्तों हमारा करी, इधर पूरी, इधर पूरी, इधर करी। ट्राई करोगे? हाँ भाई, कोई ऐसे दोनों को ऐसे साथ में मिला के हाँ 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 मजा आ रहा है तो ये मजा मुझे नहीं दोगे? मजा दूंगा भाई। भाई मस्त है, जबरदस्त एक भाई सच में तो। हम्म। अरे एकदम बिस्किट जैसा टूट रहा है हाथ में। क्या पके हैं भाई। वाह भाई। और चीज है, धनिया पत्ते के साथ मिर्ची, टेस्ट डबल, मजा आ गया। मेरे पास और शब्द भी नहीं है, मैं फटाफट से खाना खत्म करता हूँ, ठीक है। तैयारी इधर हो गई, सब कुछ सेटअप, और बाहर अपना आग जल रहा है मस्त। उसको रात भर जलने देंगे ना? हाँ भाई ठीक है, बंद करता हूँ दरवाजा फिर। जलता रहे भाई, धीरे धीरे सुलगता रहे। क्या फुला रहे हो भाई? हाँ भाई, मैं तो फुला लिया है। पंखा चालू है, देख रहे हो, ठंडी बिल्कुल भी नहीं है। मतलब ऐसा तो नहीं कह सकते गर्मी है, लेकिन ठंडी नहीं गर्मी नहीं, पूरा बैलेंस है एकदम। वो सब क्लाउड की वजह से जो बादल आ गए हैं और बारिश का मौसम अचानक से क्रिएट हो गया, फिर से ठंड एकदम गायब है कि नहीं। हाँ भाई, फिर भी स्लीपिंग बैग वगैरह तो बैग में है, ज़रूरत पड़ने पर रात को निकालेंगे। जब अर्ली मॉर्निंग ऐसे ठंड लगेगी ना, हाँ तभी ही निकालेंगे। अभी आराम से सो ही जाते हैं भाई, काफ़ी रिलैक्सिंग है। ऐसे ही सोने में मस्त लग रहा है अभी, मुझे बिल्कुल भी ठंडी नहीं लग रही। चलिए भाई, थोड़ा थोड़ा ठंडी लग रहा है, चलेगा भाई। पूरा बैलेंस है, इतना ठंड नहीं है। मैंने तो पंखा चलाया हुआ है अभी। अभी तो थोड़ा आग छक के आया ना, आग की गर्मी भी है अभी। बढ़िया रिलैक्सिंग लग रहा है, लेकिन भाई एकदम कंफर्ट वाली नींद आएगी आज तो, है कि नहीं। हाँ बाहर कुछ छूटा तो नहीं, सब कुछ ले आए तो पैक कर दिया हमने। बस आग जल रहा है बाहर, उसको जलने देंगे। हाँ तो क्या पूछ रहे थे खाने का नाम? इसको क्या एल्युमिनियम फॉइल में कैंपिंग का खाना, और क्या। ये कैंपिंग स्पेशल खाना समझ लो भाई। मशरूम पनीर एल्युमिनियम फॉइल के साथ टिक्का जैसे कुछ बन गया, ऐसे ही समझो। हाँ, टेस्ट अच्छा था भाई, टेस्ट अच्छा था, टिक्का जैसे ही बन गया ये। चलो भाई, रिलैक्सिंग झरने की आवाज़ सुनते हुए मस्त चैन की नींद लेंगे, अभी रिलैक्स करेंगे, सो जाएंगे। अर्ली मॉर्निंग उठना है, बहुत काम भी है, ठीक है। हाँ भाई, तो होप करते हैं। बारिश होते होते भी रुक गया, थोड़ी थोड़ी बारिश हुआ भाई। हाँ थोड़ी थोड़ी बीच में बारिश आई, अभी तो फिलहाल नहीं है। तो ठीक है, सो जाते हैं अभी। हाँ सो जाते हैं भाई। तो होप करते हैं हमारे जो जितने यूट्यूब फैमिली में हैं सबको ये वीडियो पसंद आया होगा, एंजॉय किए होंगे हमारे साथ वो सब भी। तो एंजॉय किए होंगे तो क्या करेंगे भाई? अजय क्या हो तो एक डिसलाइक मार देता हो भाई, डिसलाइक एक लाइक मार दीजिए, और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। सपोर्ट और मोटिवेशन बना रहेगा। और डिसलाइक के बारे में एक बात बताऊं, हाँ भाई, हमारे एक बहुत बड़े फैन है लगता है, दिखाऊं क्या? मेरा फोन किधर है? बहुत बड़े फैन याद है क्या? याद है, इन्हें आज तो दिखाई दूंगा भाई, दिखाई दूंगा। इतने बड़े फैन, देखो रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, मानना पड़ेगा भाई। अरे किधर गया? चलो मिला नहीं इस फोन में, मैंने रिकॉर्ड किया था, ठीक है। आगे कभी दिखा देंगे। हमेशा ऐसे ही होता है, हमेशा ऐसे ही होता है, ठीक है। बहुत बड़े हमारे फैन हैं। मतलब फैन का मतलब ये है, वीडियो में मैं डायरेक्ट लाइव दिखाया है, उस रिकॉर्ड किया था उस दिन। पता है 400 लाइक्स थे जब व्यू हो रहा था, चल रहा था। जिस दिन हमने वीडियो अपलोड किया, रात में व्यू कंटिन्यूसली चल रहा था, दबादम व्यू दबा के चल रहा था। 400 के ऊपर लाइक हो गए थे। डिसलाइक जानते हो?
एक डिसलाइक। तो वो कितने बड़े फैन नहीं होंगे हमारे, हैं? मतलब मैं नोटिस करता हूँ ये, कई वीडियो से मैं नोटिस कर रहा हूँ, ये वीडियो आते ही शायद 10 लाइक या 15 लाइक, कभी कभी 5 लाइक में भी एक डिसलाइक पहले हो जाएगा। जैसे पहले व्यू पहले कमेंट हो जाता है ना, वैसे पहले डिसलाइक हो जाएगा। फिर बढ़ते बढ़ते वो 50 को एक, फिर 100 को एक, फिर 400 को एक। मतलब वो अकेला बंदा और 400 बंदे। देखो हमारा वीडियो 30 मिनट का होगा भाई। हाँ, 30 मिनट का तो होता है, 30 मिनट के। 30 मिनट नहीं होते ही 1 सेकंड भी नहीं होगा, डिसलाइक हाँ, अपलोड करते ही 5 मिनट में धड़ाम करके। मतलब कितने बड़े फैन नहीं होंगे, हैं? याद से, मतलब सोचो, नहीं मुझे दबाना है वीडियो खोलते हैं, डिसलाइक मारते हैं। बहुत अच्छा लगता है भाई, बहुत मज़ा आता है। 401, 101, मतलब 100 वर्सेस 1। वो 1 देखने में मज़ा आता है मुझे। और एक ही बात दोस्तों, आजकल सिस्टम ऐसे हो गया है, डिसलाइक किसी को भी नहीं दिखाता है भाई। डिसलाइक तो दिखाता ही नहीं। ये होगा एक प्लस पॉइंट। हाँ, नहीं ये तो मैं तो कहूँगा नेगेटिव पॉइंट भी है। डिसलाइक दिखाता तो वो भाई साहब को भी पता चलता है वो कितने बड़े फैन है। मतलब 100 लाइक एक तरफ, उनका एक डिसलाइक एक तरफ। मज़ा आता है भाई, मज़ा आता है मुझे सच में। हाँ भाई। मतलब उनके एक के वर्सेस कितने लाइक्स आते हैं, ये देख के तो मैं इतना हंसता हूँ। हम दोनों मिलके हंसे थे भाई उस दिन, बहुत मज़ा आया उस दिन भाई, है कि नहीं? 400 लाइक को वो एक डिसलाइक। तो मैंने इनको कहा वो कितने बड़े फैन नहीं होंगे, हैं? एक डिसलाइक चिपका के बैठे हैं, कंटिन्यूसली देख रहे हैं, मॉनिटरिंग कर रहे हैं। मतलब कितने बड़े फैन नहीं होंगे तो ऐसे कर रहे हैं। सैल्यूट आपको सैल्यूट, आपको सैल्यूट दिल से। मोटिवेट होता हूँ, हम ऐसे ही मोटिवेट होते हैं। ये देख के ना बहुत मोटिवेशन मिलता है, ठीक है? 400 वर्सेस 1 देख के बहुत मोटिवेशन मिलता है। इसलिए मैंने रिकॉर्ड किया, क्योंकि व्यूअर्स को तो डिसलाइक नहीं दिखाएगा, लेकिन हमको दिखाएगा। जब माउस उधर स्क्रॉलिंग लेंगे ना, उधर लेने पर हमको दिखाता है। तो मैंने माउस लेके वहाँ पे रिकॉर्ड किया। देखिए 400 के ऊपर हो गया है लाइक, वो एक डिसलाइक है। ठीक है, जल्दी वीडियो मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों, बाय बाय, गुड नाइट। वीडियो अच्छा लगे तो गुड नाइट, सो जाइए। वीडियो अच्छा लगे तो गुड नाइट, सो जाइए। ठीक है भाई, सो ही जाते हैं अभी। सो जाओ, हाँ, कुछ मिलेगा तो दिखाएंगे।